ये लैपटॉप डेल लैटिट्यूड E5440 है। इसमें हम आज SSD लगाएंगे और इसमें 4 GB रैम लगाएंगे DDR3। वो हम आपको बताएंगे कैसे लगाना है। सबसे पहले इसकी बैटरी रिमूव करेंगे। इसका लॉक खोल के इसका बैटरी रिमूव करेंगे। इसके सारे पेचेस थे, पेचेस मैंने खोल दिए हैं और इसका कवर खोलना पड़ेगा पहले, बैक कवर। से ये बैक कवर खोलेंगे। देखिए दोस्तों, ये 4 GB रैम है DDR3। ये रैम इस स्लॉट में लगाएंगे। DDR3 4 GB रैम लगा दिया दोस्तों और इसमें हम SSD भी लगाएंगे। SSD KD की जगह लगाएंगे। जहाँ DVD होता है उसे स्लॉट को निकाल लेंगे, वहाँ हम KD लगाएंगे और KD में SSD लगाएंगे। दोस्तों ये देखिए दोस्तों, ये KD है, इसमें हम SSD लगा दिए कांस्टेंट 128 GB और इसके पेज हम लगा देंगे। ये KD के साथ आया।